दोस्तों, जैसा कि आप लोग जानते हैं, इस दुनिया में अलग अलग तरह के पक्षी पाए जाते हैं जो देखने में काफी सुंदर और अलग दिखाई देते हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं, ये जो पक्षी आप स्क्रीन पर देख रहे हो, इसका नाम है कैसोवेरी। ये दुनिया का सबसे खतरनाक पक्षियों में से एक है। ये पक्षी अधिकतर अफ्रीका और ऑस्ट्रेलिया जैसे देशों में पाए जाते हैं। इन पक्षियों की गर्दन पर नीले रंग के धब्बे होते हैं। दोस्तों, अगर बात करें इनकी वजन की, तो मादा कैसोवेरी का वजन 59 किलो और नर कैसोवेरी का 34 किलो वजन होता है। दोस्तों, आपको जानकारी के लिए बता दें कि अगर इन पर कोई हमला करता है तो ये बिना डरे उन पर हमला कर देते हैं और ये किसी को भी जान से मारने की क्षमता रखते हैं। ऐसी और जानकारी के लिए वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।